ངས ེ ངས ཀསོས དི ཡོས བྱ རེ ན སྱ རེ རེ འར རེ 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 ར རོ ས ེ ཆ ན� རན� S ཏ ེོོ ར � filling और हम चाहते हैं कि वाई पूर्ण कुमार जो कि 2001 बैच के हरियाणा के के आई अधिकारी हैं उनको इंसाफ दिलाया जाए और जो उन्होंने अपनी फाइनल रिपोर्ट सुसाइड नोट में लिखा है उसमें जन अधिकारियों के नाम शामिल हैं उन सभी पर एफआईआर आई की जाए एसपी रोहतक और डीजीपी हरियाणा उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए और जो भी लोग इसमें शामिल हैं उनके अगेंस्ट स्ट्रिक्ट लीगल जो कार्रवाई है वो की जाए सर पर उनके परिवार की तरफ से जो मांग करी गई है कि जब तक तक उनको इंसाफ नहीं नहीं मिलता तब तक वो है वो नहीं किया जाएगा। ये मांग उनके धर्म समी अमनीत कौर हमारी बहन है उन्होंने ये डिमांड की है कि जो भी लोग इसमें शामिल है जिसमें पूर्ण कुमार जी ने जिन लोगों के नाम जो रिटर्न में दिए हैं उनके अगेंस्ट कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए और मैं हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी को ये अपील करता हूँ कि वो इमीजिएटली एक्शन ले ऐसे तो एक दलित परिवार का एक लड़का जो इतनी एजुकेशन लेकर एक आईपीएस अधिकारी के तौर पर पहुंचा है काम कर रहा था तो ऐसे वरिष्ठ अधिकारी के साथ ऐसा होगा तो आम का देश में क्या हो, हाल होगा तो ये जो बीजेपी सरकार है बीजेपी रियोल्ड स्टेट है उसपे उनमें दलितों के खिलाफ जो एक्सप्लाइटेशन है दलितों की वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है पंजाब सरकार जो है वो हरियाणा सरकार के साथ बातचीत इस मामले में करेगी हम तो हमारे माननीय मुख्यमंत्री साहब भी गए थे और हम ये हरियाणा सरकार को और बीजेपी की केंद्र सरकार को ये बताना चाहते हैं कि ये जो लोग जो भी लोग शामिल हैं इसमें ब्यूरोक्रेसी के हैं कोई पॉलिटिकल हैं जो भी लोग इसमें शामिल है उनके अगेंस्ट कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जानी चाहिए मुर्दाबाद दलोधी बीजेपी दल्त विरोधी केंद्र सरकार मुर्दाबाद मुदाबाद मुदाबाद बीजेपी मुर्दाबाद बीजेपी विरोधी हाय बीजेपी विरोधी हाय मुर्दाबाद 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 ये देखिए पिछले दिन बहुत एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना हरियाणा में वापरी एक वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी वाई पूर्ण कुमार जी जिन्होंने दुखी होकर एक्सप्लॉयटेशन उनकी हुई उनके सीनियर अधिकारियों ने उनकी एक्सप्लॉयटेशन की वो दलित समाज को बिलोंग करते थे इसीलिए उनके साथ ये डिस्क्रिमिनेशन हुआ हम उसके पूरी तरह अगेंस्ट हैं और हम चाह रहे हैं कि हरियाणा सरकार को और केंद्र की बीजेपी सरकार को कड़ी से कड़ी कार्रवाई उन लोगों के खिलाफ करनी चाहिए जिन्होंने इंस्टिगेट किया सुसाइड करने के लिए पंजाब तो सरकार किस तरीके से मदद करेगी परिवार? पंजाब सरकार हम परिवार के साथ पूरी तरह खड़े हैं हमारी वो बहन थी अमनीत कौर और हम परिवार के साथ पूरी तरह, तरह खड़े हैं और कोई भी जरूरत पड़ी तो हम अदालत से लेकर सड़कों पर जो है वो प्रोटेस्ट भी करेंगे लीगल जो फाइट है वो भी करेंगे और परिवार को इंसाफ दिलाकर रहेंगे जिसमें तो नाम लिखे गए अधिकारियों बिल्कुल उनके खिलाफ कार्रवाई जरूर होनी चाहिए क्योंकि जो नाम लिखे गए हैं सुसाइड नोट में उन्होंने नाइन पेजेस का एक सुसाइड नोट लिखा है उसमें बहुत से नाम शामिल किए हैं जब तक उनका नाम एफ आई आर में दर्ज नहीं किया जाता तब तक हम समझते हैं कि इस परिवार को इंसाफ नहीं मिल सकता ਮਾਂਡੇ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਉਸ ਆਈਪੀਐ ਸਮਾਨ ਦਾ ਅਫਸਰ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉੱਥੇ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਅੱਜ ਤਾਂ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਸੱਟੀ ਹੋਣੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਸਮਝਾਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਸੀਮਾ ਐਕਸਟੈਂਡ ਆ ਜਲਦਾਬ ਜਲਦਾਬ